गाइज, आप सभी का मोस्ट वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल पर। मेरा ये फर्स्ट वीडियो गाइज। आप देख रहे हैं ज़रा प्रोटेक्ट। मैं हूं शंकर। आज हम एलजी वॉशिंग मशीन की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। चलिए गाइज शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। हेलो गाइज, हम आ चुके हैं स्टोर रूम में और गाइज ये हमारी वॉशिंग मशीन एलजी कंपनी की। सो गाइज इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। चलिए देखते रहिए। देख सकते हैं आप, थोड़ी पास दौड़ ले सही डालते हैं। देख सकते हैं गाइस, इस पे लिखा है कुछ, लिखा है इसकी मतलब के कैपेसिटी के बारे में लिखा है कुछ। इसका मार्केट पे जो प्राइस है गाइस लगभग 12,000 रुपये है, तो हमें ये पड़ी है लगभग 9,000 रुपये की गाइस। स्विच टू इंफॉर्मेशन। वारंटी पेपर है भाई शायद।